इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है हमने, ठीक है। तो ये पावर वाला बटन मैं पुश कर रहा हूँ तो बिल्कुल डेड कंडीशन है, ऑन नहीं हो रहा, ठीक है। चार्जिंग के लाइट किसी टाइम इसकी ऑन होती है, पावर वाला बटन पुश करें तो वो भी ऑफ हो जाती है, ठीक है। तो ये इशू आ रहा है इसको बिल्कुल डेड कंडीशन में, ये रिपेयरिंग के लिए आया हमें। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके में हाजिर हूँ। ये एसर का लैपटॉप है, एसर ट्रैवल मेट सीरीज़ है, ये ट्रैवल मेट B113 सीरीज़ CM5, ठीक है। मॉडल नंबर इसका V1VCC। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन किया है हमने, ठीक है। तो ये पावर वाला बटन मैं पुश कर रहा हूँ तो बिल्कुल डेड कंडीशन है, ऑन नहीं हो रहा, ठीक है। चार्जिंग के लाइट किसी टाइम इसकी ऑन होती है, पावर वाला बटन पुश करें तो वो भी ऑफ हो जाती है, ठीक है। तो ये इशू आ रहा है इसको बिल्कुल डेड कंडीशन में, ये रिपेयरिंग के लिए आया हमें। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसकी बैटरी, बैक कवर, ये स्क्रूज की ओपन कर लेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये बैटरी उतार लेंगे सबसे पहले इसकी, ठीक है। अभी ये बैक कवर इसका ओपन कर लेंगे, ये स्क्रू लगा हुआ है इसको एक, ठीक है। बिस्मिल्लाह, ये लीजिए, ये बैक कवर ओपन हो गया इसका। ये आ गया हमारे सामने मदरबोर्ड इसका। तो ये इसकी ये हार्ड वगैरह उतार लेंगे, जैक इसका, ठीक है। बिस्मिल्लाह, ठीक है, ये हार्ड बाहर आ गई इसकी। अब ये स्क्रू ओपन कर लेंगे कंप्लीट और ये मदरबोर्ड निकाल लेंगे इसका बाहर ताकि इसको वेरीफाई कर सकें। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह लें जी, ये अभी स्क्रू ओपन कर ली है इसके, ठीक है, टोटल। तो मदरबोर्ड निकालते हैं बाहर इसका। बिस्मिल्लाह लें जी, ये इसका ये फ्रंट सी पैनल ओपन किया है। तो ये आ गया मदरबोर्ड हमारे सामने बाहर इसका। तो ये पावर वाला बटन है इसका। अभी ये चार्जर इसका प्लग इन करते हैं पहले, बिस्मिल्लाह, ठीक है। तो पावर ऑन करके देख लेते हैं होता है या नहीं। तो सेम कंडीशन है, डेड ही है। लेकिन अभी इसका मदरबोर्ड जो है ना वो निकाल लेंगे बाहर, ठीक है। मदरबोर्ड बाहर निकाल के तो फिर इसकी वोल्टेज चेक करेंगे। वोल्टेज वाला एरिया, दूसरे 3-5 वोल्ट वाला एरिया, ठीक है, कौन सा एरिया जो है डिस्टर्ब है इसका। तो उसके लिए कंप्लीट ही बोर्ड बाहर निकालना पड़ेगा। चलिए जी, बिस्मिल्लाह, ये चेक किया है। तो ये स्टार्ट के ऊपर इसको ना ये एन चैनल लगा हुआ है 30 वोल्ट का, ठीक है। तो ये 30 वोल्ट का जो एन चैनल है ये ख़राब था, ठीक है। एक ये मेन पे लगा हुआ है, बाकी ये आगे आके, ठीक है, ये एन चैनल हमने उतारा है, ये चेक करें। ये इसका नंबर है 7402। तो हमने लगाया 7410, ठीक है। एन चैनल वो देख लेना अपने 30 वोल्ट का जो सेम वो लग जाएगा, प्रॉब्लम नहीं है। अभी ये चार्जर इसको हमने प्लग इन किया है। तो ये टर्निंग ऑन करता हूँ मैं, बिस्मिल्लाह, ये देखें ऑन हो गया। ये इसका डिस्प्ले भी शो हो गया, ठीक है। पहले क्या होता था, 19 वोल्ट आते थे इसके, लेकिन आगे 3-5 वोल्ट की जो सप्लाई है वो नहीं थी बनती, ठीक है। तो ये डिस्प्ले वगैरह आ गया इसका। ये चेक करें ज़रा, ये बैक से मैं चेक करता हूँ आपको। ये 3-5 वोल्ट की कॉइल है, ठीक है। इधर ना 3 वोल्ट बन रहे हैं ना 5 वोल्ट बन रहे हैं, सिर्फ 1 वोल्ट आ रहा था इस कॉइल के ऊपर, ठीक है। तो अभी ये आईसी जो है ना वो शॉर्ट था, जिसकी वजह से वोल्टेज आगे नहीं थे जा रहे। तो अभी इसको कंप्लीट पैक करते हैं और इंशाल्लाह आपको चेक करवाता हूँ मैं। मिला नहीं जी, ये कंप्लीट पैक हो गया। तो ये इसकी विंडो वगैरह भी रन हो रही है। बिल्कुल ओके हो गया। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।